हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो फाइनली गाइस हम मॉर्निंग राइड के लिए निकल चुके हैं गुरुग्राम हवाई अड्डा। तभी आपको दिखाते हैं लग्जरियस बाइक्स। अरे यार, ग्लव्स तो पहने ही नहीं। तो फाइनली गाइस देख रहे हो आप कैसा माहौल है ना। देख रहे हो कितना जाम है। जाम देखो सुबह के 5:30 बजे का भाई, गुड़गांव का हाईवे पे। अच्छा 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 अच्छा। यार कितनी भीड़ भाड़ है। देख रहे हो सुबह सुबह ही चलाने चालू। तो भाई ठंड इतनी है यार कुछ करने का नहीं करता। ग्लव्स पहन रखे थे मैंने, फिर भी ये देखो ग्लव्स पहन रखे थे, फिर भी एकदम हाथ कप कपा से रहे यार। सही से होगा। इंश्योरेंस देखो का ब्रांच यहाँ पर है। ट्वेंटी 24/7 का ना हब है, तो सारे गाइस यहाँ पर रुकते हैं। ये देखो। तो भाई देख रहे हो सारा ग्रुप। देखो भाई सभी भाइयों को देख लो। हाँ देख रहे हो, बढ़िया वाले बढ़िया फेशियल करा के आए भाई सारे भाई एक लाइटा करा दबा के दबा के दबा के दबा के तो भाई भाई मुझे तो भूसा भूसा देखो, भूसा इसकी आंख। चलो तुम चलो। क्या कह रहे हो? हाँ चलो। तो भाई सारे भाई राइड के लिए निकल चुके हैं काका वहां के लिए। ट्रिपल राइड लेनो कोई बाहर गया है यहाँ पे, बहुत अच्छा। आओ भागो। तो भाई सारे भाई पीछे रह गए। अरे ये देख लो भाई, आगे साले भाई। साउथ सिटी। तो भाई ये है साउथ सिटी, आगे जो है गुड़गांव की साउथ सिटी। देख रहे हो भाई, देख रहे हो
देखो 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 सही हो रही है भाई बिल्ली वाला बिल्ली तेरी भाई बिल्ली वाला बिल्ली बिल्ली वाला बिल्ली देखो भाई भाई बिल्ली वाले जा रहे हो गया तेरी एक्सीडेंट तगड़ा एक्सीडेंट है दिखा नहीं पाएंगे भाई अभी इस मिट्टी में बर्न आउट मारेंगे इधर अच्छा लगे इधर अच्छा मजा आएगा बर्न आउट मारने में पैर भी नहीं घिसेगा बर्न आउट कर मजे भी आएंगे मिट्टी की मिट्टी उड़ेगी दबा के देखो यार साइड में पहाड़ है देखो अपने मनाली का मजा यही ले लिया साइड देखो पहाड़ मतलब ग्रीनरी यार कुछ खास है देखो सामने का पहाड़ तो आंखों से मतलब दिख नहीं रहा कैमरे में दिख रहा होगा पेड़ों को एक यहाँ पे एक छोटा सा तालाब भी है हरा हरा हो रखा है कुछ दिख ही नहीं रहा उसमें देख लो गाइस पहाड़ वाली जगहों पे आ चुके हैं देखो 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 शेर का बच्चा शेर का बच्चा शेर का बच्चा यार कितना अच्छा लोग है मनाली वाला सीन हो रहा है यार ये पता नहीं कौन सी जगह है यहाँ पे गेट वेट से बना रखा है लोगों ने शिव धाम से ही ऐसा करके कुछ है भाई देख लो यार मिट्टी मिट्टी बहुत मजा आ रहा बहुत मजा हेलो बस फोटो ले लो फोटो अरे हुआ कुछ नहीं है कूलेंट लीक हुआ है कूलेंट लीक हुआ है कूलेंट लीक हुआ है कोई दिक्कत नहीं है एक ही राइडर भाई अलग अलग कोई दिक्कत नहीं है यार ना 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 भाई सर्विस हो गई परसों गिर गए भाई हां गिर गए और यार ये कौन अरे नाइट्रो चलो मेरे सबसे ऊपर एक ही राइडर से सर तो भाई देख लो क्या सीन है ये तो नई गाड़ी की तेल बना रहे भाई देख रहे हो ये तो नई गाड़ियों की तेल बना रहे भाई देख लो भाई ग्राउंड विटारा एंड देख लो 2018 स्विफ्ट है दूसरी के ये कौन सी है 7XX की सनरूफ भी खोल रखा बता लो
the habit that my mind is breathing. सारी धूल धक्कर करेगा। तो गाइस पूरी रेल है, देख लो गाइस, पूरी टीम है यहाँ, पूरी टीम। तो ये सारे बंदे वही वाले हैं जो अभी हम छोड़ के आए थे वहां पे। सारे बंदे यहाँ सारे भाई, सारे बंदे यहाँ वाले 27 वाले, 27 वाले सारे बंदे आ लिए यहाँ पे। ये देखो, ये देखो यार, स्पोर्ट्स बाइक से ज्यादा मजे तो ये नहीं है स्कूटी और स्प्लेंडर वाले। ये देखो, ये देख लो गाइस, स्प्लेंडर स्कूटी। देखो देखो देखो, ये देखो भाई, कितनी हरियाली, शांति, शांति वाला गाँव। ये देखो मूर्तियां हैं, बिल्कुल एकदम जैनवन वाली, असली वाली लग रही है। ये देखो कितना अच्छा गाँव है भाई। गांव देख के यार मुझे बहुत अच्छा लग गया। गांव बहुत बेहतरीन, एक नंबर गांव है यार। कुछ भी कहो, गांव का नाम नहीं पता, छोड़ो। गुड़गांव के अंदर ही है। ये देखो पेड़ पूरा मुरझाया हुआ है, मतलब कितना अच्छा लग रहा है वैसे। ये सबसे पुरानी दीवारें हैं, राजाओं के टाइम की दीवारें अभी तक लगी हुई है। ये चाचा खेतों में। देखो गाइस, ये बिजली घर है शायद, देखो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है ना अंदर। यार देख रहे हो सामने कितना बड़ा खेत है, और ये कोठी बन रखी है भाई, कितनी अच्छी लग रही है। चारों तरफ सरसों ही सरसों, पीली पीली। पता नहीं, आई थिंक सरसों ही है। मम्मी बताती थी मेरी, जब हम हाईवे पे निकलते थे ना मथुरा के लिए, तो मथुरा में भी बहुत सारी है, मैंने देखी है रोड पे, हाईवे पे, हाईवे के किनारे। तो सरसों यही है। और भी कुछ होता है क्या पीला, कमेंट में बताओ। ये लोग देखो कितने मजे में रह रहे हैं। CSC सेंटर यहाँ पे अंदर, ईट ही ईट, गिट्टी ही गिट्टी। ये भाई यार कितने मजे में रहते हैं ये लोग। देखना कोठी बना बना के, अगल बगल खेत ही खेत। ये देखो चारों तरफ मौज मस्ती भाई, खेत ही खेत, दूर दूर तक खेत। और इधर रेसिडेंशियल देखो, इन लोगों ने सोलर प्लेट लगा रखे हैं यहाँ पे बिजली के लिए। बिजली की भी कोई दिक्कत नहीं, अनलिमिटेड मौज मस्ती करो भाई। और यहाँ पे कितना रिलैक्स मिलता है। अंदर देखो कोठी कितनी अच्छी है, बड़ा बेहतरीन वाला इलाका है। देखो यार कितना अच्छा है। चलो।